बहुत टाइम से एक मिथ चलता आ रहा है और खत्म ही नहीं हो रहा कि अगर आप अपने नकल्स, अपने जॉइंट्स क्रैक करोगे तो आपको आर्थराइटिस हो जाएगा। सबसे पहले जानते हैं आपको आवाज क्यों आती है, पॉपिंग साउंड। बिटवीन योर जॉइंट्स देयर इज अ फ्लूइड। एक फ्लूइड होता है बाय द नेम ऑफ साइनोवियल फ्लूइड, येलो कलर का, एक योग की तरह दिखता है। उसके अंदर होती है गैसेस। जब आप अपने नकल्स क्रैक करते हैं, कोई जॉइंट्स क्रैक करते हैं, जो पॉपिंग साउंड होती है वो ये गैस बबल्स के फटने की होती है। यस, रिसर्चेस हैं जो दिखाती हैं कि आर्थराइटिस जैसी कोई चीज नहीं होती इससे, बट हम सिर्फ एक डॉक्टर की बात करने वाले, डॉक्टर अंगर के बारे में, जिन्होंने 60 इयर्स अपने एक हाथ के नकल्स क्रैक किए बट दूसरे हाथ के नहीं किए। एंड में देखा ये गया देयर वाज नो आर्थराइटिस उस हाथ में जिसको वो हर रोज क्रैक कर रहे थे। सो डरना बंद करो, ऐसी मिथ्स फैलाना बंद करो। इट्स वेरी नॉर्मल, बट ये हो सकता है कि जिसके सामने आप बैठ के ये कर रहे हो वो इन आवाजों से परेशान हो जाए। बी सेफ यू गाइज, लव यू ऑल।